वाह दोस्तों, ये देखो कितने सारे टॉयज़ हैं यहाँ तो। वाह, चलो हम बहुत सारे टॉयज़ खरीदने आए हैं आज। हेलो दुकानदार, ये देखो दोस्तों कितना बढ़िया टॉय लग रहा है। यहाँ पे एक छोटा सा बच्चा साइकिल पे बैठा हुआ है। दुकानदार, ये टॉय कितने का है? हम इसको खरीद रहे हैं। ये है 5 रुपए का। चलो दोस्तों यहाँ पे रख लेते हैं, अभी इसको चला के देखेंगे। और देखो यहाँ पे क्या रखा हुआ है, ये तो इतना बड़ा टैंक है। अरे दुकानदार, ये टैंक कितने का है? ये है 10 रुपए का। वाह, ये तो कितना बड़ा टैंक है दोस्तों। चलो इसको खरीद लेते हैं। और देखो यहाँ पे क्या है, अरे ये तो एक स्पोर्ट्स कार लग रही है। देखो दोस्तों कितनी सुंदर हमारी स्पोर्ट्स कार है। वाह दुकानदार, ये कितने की है? 2 रुपये। 2 रुपये की है, ये तो बहुत अच्छी गाड़ी है। चलो इसको रख लेते हैं हम। और क्या है यहाँ पे? तो टैक्सी रखी हुई है। वाह, ये देखो दोस्तों, रिमोट कंट्रोल टैक्सी है ये तो। वाह दुकानदार, ये कितने की है? 20 रुपये की। चलो दोस्तों खरीद लेते हैं। अरे ये क्या है? ये तो इतना बड़ा ट्रैक्टर है। वाह, ये देखो दोस्तों, चलो इस ट्रैक्टर को खरीद लेते हैं। दुकानदार, ट्रैक्टर कितने का है? 10 रुपये। 10 रुपये का है। चलो दोस्तों इसको भी खरीद लेते हैं। देखो कितना बड़ा ट्रैक्टर खरीदा है हमने। और देखते हैं यहाँ पे क्या रखा हुआ है। ये देखो, अरे यहाँ पे तो एक खरगोश बैठा हुआ है। अरे भाई खरगोश, ये देखो कितने का है दुकानदार? ये है 10 रुपये का। अरे ये तो बहुत सुंदर लग रहा है। चलो दोस्तों इसको भी रख लेते हैं अपने डब्बे में। और देखते हैं यहाँ पे क्या क्या टॉयज़ हैं। ये देखो, वाह ये तो एक मॉन्स्टर ट्रक है। देखो दोस्तों, वाह दुकानदार, ये कितने का है? 5 रुपये। 5 रुपये का है। चलो दोस्तों ये देखो, अब हम सारे टॉयज़ को चला के देखते हैं। सबसे पहले आती है हमारी टैक्सी। चलो इस टैक्सी को अब हम चला के देखते हैं दोस्तों कैसे चलती है। ये है हमारी रिमोट कंट्रोल टैक्सी। चलो। ओह वाह, इतनी तेज़ चल रही है ये तो। वाह, ये देखो दोस्तों कितनी तेज़ चल रही है हमारी टैक्सी। वाह, ये तो बहुत तेज़ चल रही है। अरे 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 अरे, इसके तो लगता है सेल निकल गए। चलो यहाँ रख देते हैं इसको। और देखते हैं और क्या है। ये है हमारा मॉन्स्टर ट्रक। वाह, ये देखो इसमें तो शॉकर भी लगे हुए हैं। चलो इसको चला के देखते हैं। 1 2 3। अरे ये तो कितनी तेज़ भागा है भाई, ऐसे मत करो। और देखो दोस्तों, ये है हमारे पास हमारा ट्रैक्टर। जुक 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 जुक। कितने बड़े बड़े टायर हैं इसके तो। इसमें तो एक व्हील भी लगा हुआ है, देखो कैसे घूम जाता है ये। वाह, चलो इसको यहाँ रख देते हैं। और देखते हैं ये क्या है। ये है हमारे पास एक इतना बड़ा टैंक। वाह, चलो टैंक चलाते हैं। ओह, ये तो रोबोट बन गया है। वाह, चलो इसको रख देते हैं। ये देखो दोस्तों, कितना बड़ा हमारा रोबोट है ये। चलो इसको यहाँ पे रख देते हैं। और देखते हैं ये क्या थी। ये है हमारे पास एक स्पोर्ट्स कार। वाह, ये तो बड़ी सुंदर है। देखो दोस्तों, इसके तो गेट भी खुल जाते हैं। वाह, ये तो बड़ी सुंदर है। चलो इसको चला के देखते हैं। अरे अरे अरे, क्या हो गया? रुक जा। चलो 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 इसको चलाते हैं। वाह, और देखते हैं ये क्या है। ये है हमारे पास एक छोटी सी साइकिल। अरे अरे, चलो लड़के जाओ, साइकिल पे बैठ के घूमने जाओ। ये देखो, उसके बाद आता है हमारा खरगोश। दोस्तों कितना सुंदर लग रहा है खरगोश। चलो इसको चला के देखते हैं। वो, अरे अरे उधर मत जा भाई। वाह, इतने सारे टॉयज खरीदे हैं आज हमने दोस्तों, ये देखो। वाह, चलो मिलते हैं कल वाली वीडियो में। बाय बाय दोस्तों।